काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर ये दवा कहाँ से आती है, तो उस चीज़ के लिए मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो दवा है ये वैदिक तरीके से बनाई गई दवा है। ये हम नहीं बनाते हैं दोस्तों, न कोई ये मैन्युफैक्चरिंग होती है। ये हाथों द्वारा एक वैद्य हैं हमारे जो हाथों के द्वारा ये दवाओं को तैयार करते हैं और इसको लोगों तक पहुंचाते हैं। जिन लोगों को बहुत ही ज़्यादा समस्या होती है उन लोगों के लिए हम इस दवा को पहुंचा रहे हैं और वो ले रहे हैं और रिज़ल्ट अच्छा दे रहे हैं। मेरा यही मानना है कि जो व्यक्ति इस दवा को लेगा, जिन लोगों को एलर्जिकल समस्याएं हैं जैसे अस्थमा है, दमा है, साइनस है और भी कई प्रकार की समस्याएं जो एलर्जी से जुड़ी हुई हैं, उन सभी के लिए दवा 100% रिजल्ट देती है। इसमें कोई भी चांस नहीं है कि ये दवा रिजल्ट नहीं देगी। 101% इस दवा का रिजल्ट है।